हेलो गाइस, वेलकम टू साउंड निकल। गाइस मैं सौरिंद्र। मैं आज इस वीडियो पे आपको दिखाऊंगा किस तरह से आप कोई भी वीडियो को प्रोफेशनली एडिट कर सकते हैं। दोस्तों प्रोफेशनली एडिट करने के लिए आपको जो है वीडियो पे ट्रांजेक्शन इफेक्ट डालना होगा और उसके साथ एक साउंड इफेक्ट भी डालना होगा। दोस्तों मैं इस वीडियो पे आपको बहुत सारे ट्रांजेक्शन साउंड इफेक्ट का जो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों उस जिप फाइल पे एक पासवर्ड रहेगा, उस पासवर्ड को मैं इस वीडियो के लास्ट में शेयर करूँगा, तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। और दोस्तों मैं इस वीडियो पे प्रूफ के साथ आपको दिखाऊंगा किस तरह से जो है कोई भी वीडियो पे ट्रांजैक्शन इफेक्ट को यूज करने के बाद वो जो है प्रोफेशनली दिखता है। दोस्तों आप खुद देख सकते हैं ओरिजिनल वीडियो कैसा है और एडिटिंग करने के बाद ट्रांजैक्शन साउंड इफेक्ट डालने के बाद वीडियो कैसा दिखता है। दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसे जो है मैं काइनमास्टर के अंदर ट्रांजैक्शन इफेक्ट को लगा के जो है वीडियो एडिट करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कोई भी वीडियो ले लेता हूँ और इस वीडियो को मैं काट कर देता हूँ, ठीक है। दोस्तों पूरा वीडियो ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड करने के लिए तैयार हो चुका है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं और मैं यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो है जितने भी ट्रांजैक्शन इफेक्ट है जो है पहले से काइनमास्टर देता है और बाकी जो आप लोग देख सकते हैं ये मैं यहाँ पर गेट मोर पे क्लिक करके काइनमास्टर का जो स्टोर है वहाँ से मैं डाउनलोड कर लिया। और मेरा जो फेवरेट ट्रांजैक्शन इफेक्ट है ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आप चाहे तो और भी ऐड कर सकते हैं, मेरा फेवरेट यहाँ पर जो है मौजूद है। और यहाँ पर ये डालने के बाद यहाँ पर मैं ट्रांजैक्शन साउंड इफेक्ट भी एक डाल देता हूँ। तो ये वाले ट्रांजैक्शन को मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और यहाँ पर इसका जो टाइमिंग है ये सही करके प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और ये जो ट्रांजैक्शन इफेक्ट का साउंड आप चाहें तो डबल कर सकते हैं। और अभी मैं फ़िलहाल इस वीडियो का जो ऑडियो है, दोनों वीडियो का ऑडियो मैं म्यूट करके आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। दोस्तों इस तरह से आपको जो है मैं पूरा वीडियो को ट्रांजैक्शन इफेक्ट के साथ साउंड इफेक्ट भी ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों अभी जो है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हर वीडियो के जो ट्रांजैक्शन के टाइम में यहाँ पर इफेक्ट डाल दिया और यहाँ पर मैं साउंड इफेक्ट भी डाल देता हूँ। दोस्तों अभी जो है ट्रांजैक्शन इफेक्ट के साथ साउंड इफेक्ट भी ऐड हो चुका है। अभी प्ले करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं जैसे कि वीडियो के फर्स्ट में बताया था, वीडियो के लास्ट में जो है उस जिप फाइल का पासवर्ड बताऊंगा। दोस्तों मेरा उस जिप फाइल का जो पासवर्ड है साहू टेक्निकल है, आप लोग देख सकते हैं टेक्स्ट स्क्रीन पे। ये पासवर्ड देके आप जो है उसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, उसके बाद जो है इस फाइल को आप यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो वीडियो है आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इस तरह का वीडियो हर टाइम पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। थैंक यू, जय हिंद।